अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व वा बरकातुहू अवाम न्यूज़ के साथ आप लोगों के लिए बहुत अच्छी-अच्छी खबरें हैं बीएनपी ने कहा है कि अब इत्तेहादी नहीं रहे وزیراعظم की दावत में शिरकत से इनकार कर दिया बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के सरबरा ने وزیراعظم इमरान खान की जानिब से दी गई अशाइया की दावत ठुकराते हुए कहा कि अब वो حکومتی اتحادی نہیں رہے नजी टी वी के मुताबिक वजी अजम इमरान खान ने आज इतहादी जमातों के रहनमाओं कोशाइये में मदू किया है जिसमें बी एन पी को भी शिरकत की दावत दी गई है ताहम उन्होंने एशाइये में शिरकत से इनकार कर दिया बी एन पी के रहनुमा जहाजब जमालदीनी ने कहा कि वजी अजम का आशाइया हुकूमती इतिहादियों के लिए है इनकी जमात अब इतिहादी नहीं रही इसलिए इनका वजीर अजम की एशाइये में शिरकत का जवाब नहीं है याद रहे गुजश्ता दिनों बलोचिस्तान नेशनल पार्टी मैंगल के सरबरा सरतार सरदार अख्तर मैंगल ने हकूमती इतहाद से अलहदगी इख्तियार की थी तहरीक इंसाफ की जानब से मनाने की कोशिशों पर इनका कहना था कि हुकूमत में जाना अब मेरे बस में नहीं हकूमत से अलीदगी पार्टी की सेंट्रल एग्जेकटिव कमेटी का फैसला है किसी फर्द वाहिद का नहीं एक और खबर की तरफ चलते हैं काफ लीग भी वजीरजम के आशाइये में शिरकत से माजरत कर गई मुस्लिम लीग काफ ने वजी अजम इमरान खान के अशाइये में शरीक न होने का फैसला किया है तर्जुमान का, काफ लीग का कहना है कि पार्टी रहनुमाओं की मसरूफियात की बिना पर अशाइये में शरीक नहीं हो रहे मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वजीरम इमरान खान की जानब से इतिहादी और हकूमती अरकान को वजी अजम हाउस में अशाइया दिया जाएगा जिसमें मामन मशीर भी शरीक हैं बी एन पी मैंगल पहले ही अशाइये में शिरकत से इनकार कर चुकी है नजी टीवी के मुताबिक वफाकी हकूमत की जानब से मुस्लिम लीग काफ की क्यादत से रबता किया गया और बाब्ता आशाइये में शिरकत की दावत दी गई ताहम मुस्लिम लीग काफ ने वजी अजम इमरान खान के आशाइये में शर्क न होने का फैसला किया है तर्जुमान काफली का कहना है कि पार्टी रहनुमाओं की मसरूफियात की बिना पर अशाइये में शर्क नहीं हो रहे तर्जुमान का मजीद कहना है कि हकूमत की इत्यादि हैं मगर अशाइये में शर्क नहीं हो रहे बजट की मंजूरी के तमाम अमल में हुकूमत को वोट दे रहे हैं ये कहना था पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के तर्जुमान का चलते हैं एक और खबर की तरफ ये खबर है सीनियर साफी हसन निसार की तरफ से हसन निसार ने इमरान खान की हिमायत करने पर खुद को अहमक़ करार दे दिया सीनियर सहाफी हसन निसार का कहना है कि मेरे तो माथे पर लिखा था कि मैं तो उल्लू का पट्टा हूं मेरा इमरान खान से कोई लेना देना नहीं माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबरा और मौजूदा वजे अजम इमरान खान की हिमायत करने पर खुद को अहमक करार दे दिया उन्होंने नजी टी वी के प्रोग्राम में गुफ्तगु करते हुए कहा है कि लोग मेरे बारे में कहते हैं कि मैं मायूसी फैलाता हूं लेकिन मेरे जैसा तो कोई अहमक उम्मीद परस्त था ही नहीं जिसने तीसरी कुत के ख्वाब देखे थे उन्होंने इमरान खान के बारे में कहा कि मुझे कहा गया था कि ये ख्वाबों का आदमी है उन्होंने कहा कि ये पहली बार इकतदार देख रहे हैं अगर ये दो चार दुलतियां मारते हैं तो कोई बात नहीं एक सवाल पर उन्होंने कहा कि मुझे क्रिकेट का क्या पता मुझे इमरान खान के बारे में इतना पता है कि ये पॉपुलर आदमी है नून लीग की जानव से तहरीक इंसाफ हकूमत से करप्शन का एतराफ करने के मुताबे पर सीनियर सहाफी का कहना था कि नून लीग वालों को कहीं कहें कि पहले अपनी करप्शन का एतराफ करें यह जितने कपूर हैं ये किक बैक्स हैं छाज तो बोले छलनी भी बोले ये कहा था हसन निसार ने हसन निसार ने मजीद कहा कि इमरान खान से लेना देना नहीं 20 साल से बस जान पहचान है उन्होंने कहा कि मैंने तीसरी कुत की उम्मीद रखी मैंने इमरान खान के हक में इसकी हकूमत आने से पहले कलम लिखे लेकिन मैं अहमक था हसन निसार का कहना था कि लोग कहते हैं कि मैं मायूसी फैलाता हूं जबकि मैंने तो इनसे भी उम्मीद लगाई जिनको लोग काफी कुछ कहते थे इनका कहना था कि मैं बेनजीर और नवाज शरीफ के बारे में कहता था कि एक छुरा है और दूसरी छुरी एक खड्डा है दूसरी खाई लेकिन फिर भी इनसे उम्मीदें थी हाथों से लगाई गई गांठें दांतों से खोलनी पड़ती हैं यह कहना था सीनियर साफी और तजिया निगार हसन निसार का तो मुझे इजाजत दीजिए الله حافظ